बीज काट कर कद्दू को काटती हूँ। अरे चिंकी लग जाएंगी, रुक जा। हाँ ये तो हो गया, अब इसकी बारी। अरे चिंकी तुझे पता नहीं लड़के वाले देखने आ रहे हैं, लग जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी। अरे भैया भैया लड़के वाले का इस कद्दू जैसे होगा, इसे कैसे प्रैक्टिकल करती हूँ। अरे चिंकी तुझे पता नहीं लग जाएगी, लड़के वाले नहीं मानेंगे और चार्ज नहीं करेंगे। अरे भैया मैं इतना काम करती हूँ, इतना कद्दू बड़ा बड़ा उठाती हूँ, वैसे भी वो मान जाएंगे। अरे चिंकी तुम समझती क्यों नहीं, आजकल के लड़के काम पे नहीं कुछ और पे जाते हैं। अरे बाप रे, पता नहीं मुझे ये कब तक करना पड़ेगा। पता नहीं मेरी शादी कब होगी। लगता है मुझे पूरी जिंदगी ये आवारा घूमकर ये कद्दू इकट्ठे करने पड़ेंगे। मैं जल्दी जल्दी ये काम कर लेती हूँ, फिर शहर वाले देखने आएंगे। जल्दी जल्दी सब्जी बनाते हैं, जितने अच्छे बनाऊंगी उतना अच्छा मुझे मिलेगा। और दोस्तों आप लोग लाइक सब्सक्राइब कर लेना ही।